कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट अगर आपको चाहिए तो वीडियोस को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप अपने चैनल के ऊपर वीडियोस अपलोड करते हैं और एडिटिंग के दौरान आप टेक्स्ट लेके आते हैं या मीम्स की वीडियोस बनाते हैं या कॉमेडीज़ की वीडियोस होती हैं, तो उसके बैकग्राउंड के अंदर आपको कहीं ना कहीं कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक चाहिए होते हैं। तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियोस को लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। और पहले सुन ले 4-5 आपको मैं ट्रेलर दूंगा, उसके बाद आपको बताऊंगा कि आप कहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये साउंड इफेक्ट आप डाउनलोड करना चाहते हैं, इसका लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये आप यूज़ करें अपनी वीडियोज़ के अंदर, आपको ना ही कोई कॉपीराइट का इशू आएगा, ना ही रिव्यू कंटेंट आएगा। मैं खुद भी इसको यूज़ करता हूँ। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।